हेलो फ्रेंड, स्वागत है आपका हमारा आपके चैनल में राकेश बाइक रिपेयरिंग में। तो फ्रेंड हमारे पास आई होंडा शाइन 125 और ये देखिए मात्र 17,000 चली हुई है। और इसमें प्रॉब्लम क्या आ रही है मैं आपको दिखाता हूँ। जैसे हम स्टार्ट करेंगे, चाबी ऑन करेंगे और स्टार्ट करेंगे, ये देखिए स्टार्ट किया और ये देखिए इसमें आवाज़ आ रही है। ये देखिए ये आवाज आ रही है और जैसे ही क्लच दबाएंगे वैसे ही आवाज चली जाएगी। क्लच दबाइए, ये देखिए चली गई, ये आवाज आ रही है। ये देखिए जैसे थोड़ा ही आवाज आ रही है, क्लच दबाएंगे ये आवाज चली जाएगी। क्लच दबाइए, ये देखिए ये आवाज आ रही है। इसमें क्या प्रॉब्लम है, इसके अंदर हम क्लच खोल करके देखेंगे क्या प्रॉब्लम है। तो चलिए अब ये पूरा क्लच ओपन कर लेते हैं। क्लच ओपन करके फिर मैं आपको दिखाता हूँ कि इसमें क्या प्रॉब्लम है। ठीक है फ्रेंड, तो चलिए ये क्लच हम पूरा ओपन कर लेते हैं। तो फ्रेंड ये कटोरे के हमने सारे बोल्ट खोल लिए हैं और ये कटोरा हम ओपन करेंगे और प्रॉब्लम क्या हुई थी ये मैं आपको दिखाता हूँ। ये देखिए ये कटोरा जो है प्ले आ गई थी, तो इस वजह से कटर कटर कर रहा था। तो हम लोग क्या करेंगे, इसको खरादी के पास जा करके इसकी जो फिटिंग होती है फिटिंग लगवाऊंगा और फिटिंग लगवाने के बाद फिर मैं आपको दिखाएंगे कि इसमें क्या मतलब ये आवाज़ जो है सही हुई है कि नहीं सही हुई है। फिलहाल प्रॉब्लम जो है इसी कटोरे की, ये देखिए ये प्ले है, ये देखिए प्ले नहीं होनी चाहिए इसमें। ठीक है फ्रेंड, और हमने कितनी बार देखा है कि BS6 की गाड़ियों में जो है ये कटोरे में प्ले होती है और इसकी वजह से जल्दी आवाज़ कर जाता है। तो चलिए इसमें हम खरादी के पास जा करके इसमें फिटिंग कराते हैं। ठीक है फ्रेंड, तो फ्रेंड ये वाली जो रबड़े होती हैं ये कट जाती है, इस वजह से इसमें जो है प्रॉब्लम आ जाती है, कटोरे में जो है प्रॉब्लम आ जाती है। तो दिखाते में इसे कैसे फिट किया जाता है। तो फ्रेंड ये खरादी के पास हम आ गए हैं और ये क्लच कटोरा है, इसके जो है रिपीट निकाली जा रही है। और एक बात मैं आपको बता देता हूँ, इसमें जो फिटिंग पड़ती है वो ट्विस्टर की पड़ती है, क्योंकि होंडा शाइन के नाम से नहीं आती। आप ट्विस्टर के नाम से लेंगे वो अच्छे से पड़ जाएगी। ये रबड़े होती है, ये देखिए इस तरीके रबड़े, और इतना ये गैप आ गया। ये गैप आने की वजह से जो है कटोरे में जो प्ले आ गई है, प्ले आने की वजह से जो है कटोरा कटर करता है। ठीक है फ्रेंड, तो ये देखिए नई रबड़े इसमें जो है नई रबड़े हम डाल रहे हैं और ये देखिए इसमें बिल्कुल प्ले नहीं है। ये देखिए इसको कटोरे को अच्छे से बैठा लेंगे और कटोरे को अच्छे से बैठा के उसको जो है नई रिपीट लगाएंगे अच्छे से। और फिर मैं आपको लास्ट में जब ये पूरा फिट हो जाएगा उसके बाद में फिर मैं आपको दिखाऊंगा। ये देखिए इसमें होल मतलब होल थोड़े बड़े किए जा रहे हैं, क्योंकि जो पुरानी रिपीटें लगी हुई थी उसमें बाबरी आ गई थी। इस वजह से नई रिपीटें लगाने के लिए तो मतलब थोड़ा सा मतलब मत्था ज़्यादा बनाना पड़ता है। तो इसको लगाने के बाद इसमें जो है प्लेट लगाएंगे। प्लेट के नीचे एक वाशर लगी होती है, चीज़ का जरूर ध्यान दीजिएगा। ये देखिए चारों तरफ से रिपीट हो गई और ये देखिए चारों तरफ से रिपीट अच्छे से फिट हो गई। और मैं आपको दिखा के हिला के दिखा देता हूँ। ये देखिए कोई नहीं हिला है। अगर इसमें प्ले हो गई तो आपकी गाड़ी जो है स्टार्ट होने पे कटर करेगी, ये रबड़े कट जाती है। ठीक है फ्रेंड, तो चलिए ये हम ले चलते हैं और इसको गाड़ी में फिट करते। तो फ्रेंड ये देखिए ये हमने बिल्कुल सही करा दिया, इसके अंदर की फिटिंग डला दी। आप लोगों ने देखा होगा खरादी को कैसे हम लोग ने खरादी में इसका काम कराया है। तो चलिए इसे हम फिट करेंगे। ओके ओके, तो फ्रेंड ये हमने पूरा फिट कर लिया है। अब हम गाड़ी स्टार्ट करेंगे और आपको साउंड सुनाएंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। ये देखिए साउंड, और पहले क्या हो रहा था कि रेस बढ़ने पे आवाज आ रही थी और अब सुनिए आवाज।
और अभी क्लच दबा के भी दिखाते हैं आपको। ये क्लच दबाया है, छोड़ा, कोई दिक्कत नहीं है। तो फ्रेंड पहले इसमें कड़कड़ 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 इस तरीके की, जैसे मान लीजिए कोई क्रिंक की आवाज आ रही है, लेकिन जब से हमने ये फिट कर दिया, क्लच कटोरा फिट कर दिया है, और अब इसकी आवाज बिल्कुल क्लियर हो गई है। ठीक है फ्रेंड, तो अगर आप लोगों की गाड़ी में ये इस तरीके की प्रॉब्लम आती है, इंजन से कड़कड़ कड़कड़ आवाज आती है, तो समझ लीजिए क्लच कटोरे की प्रॉब्लम है, या फिर जो होती है इसकी बैरिंग, क्रेन की बैरिंग आवाज करती है। दो ही चीज आवाज करती है। लेकिन जो है इसमें जो है क्लच कटोरी की आवाज थी वो हमने सही कर दिया है, पूरी फिटिंग डलवा दिया है। आपने वीडियो में देखा होगा किस तरीके डाला है। ठीक है फ्रेंड, अगर आप लोगों के पास भी इस तरीके की आवाज आती है तो पहले क्लच कटोरा प्ले देखिएगा, अगर प्ले हो तो उसको जो है फिटिंग डलाइएगा और इसकी आवाज सही हो जाएगी। ठीक है फ्रेंड, वीडियो अगर अच्छी लगी तो प्लीज लाइक, सब्सक्राइब और शेयर कीजिए। मिलता है आपको अगली वीडियो में, जब तक के लिए नमस्कार।